हेलो गाइस, आज के व्लॉग में आपका स्वागत करता हूँ। बारिश हो रही है बहुत तेज़ यार। अभी यार इधर हम जाते हैं यार, आपको दिखाते हैं सारा मौसम। ये देख सकते अभी आपको अभी नहीं आया, अभी बस वो यार थोड़ा समझा करो ना। और ये भाई यार आज तो यार बहुत सही मौसम है। कभी कभार यार ये देखो आप कैसा मौसम, मज़ा ही आ जाता है यार ऐसा मौसम। बारिश वाले दिन ये देखो यार तारे अटकी हैं। अब यार अंदर चल जाते हैं। ये आईफोन है, आईफोन के साथ बाबा जी हल्ले कर देते हैं। अंदर जाते हैं यार, अभी किचन में मम्मी जी नहीं है। चलते हैं गाइस। हाँ तो नहीं, ये देखो ये एक चीज़ है, इससे आप ये कुछ करते हैं, इस पे यार मेरा वो फोकस होता है। थोड़ा बहुत फोकस। अभी ट्यूशन जाएंगे, ट्यूशन से वापस आएंगे 4 बजे। अभी आपका टाइम भी देख सकते हैं कितना टाइम हुआ है। थैंक यू फॉर वाचिंग एंड